देखिए आप आज बहुत ही खूबसूरत फूल आपको नज़र आ रहे होंगे। ये छोटे छोटे यो याफ्सा बूटी के हैं। तो मैंने एक वीडियो डाला था इससे ताल्लुक़, डिस्क्रिप्शन पड़ा होगा, उसको आके देख सकते हो। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उस टॉपिक की बात शुरू करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपने सुना होगा ब्लैक सीड्स के नाम से, और यकीनन काफ़ी लोग जानते हैं ब्लैक सीड्स। ब्लैक सीड्स का दूसरा नाम है कलौंजी। तो कलौंजी के बारे में बस इतना जान लीजिएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मौत को छोड़ के सारी मर्ज़ की दवा है वो। ये हर इंसान जानता है। तो लेकिन लोगों को ये नहीं मालूम कलौंजी का इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है। भाई बेशक ये शुमार है कि हर मर्ज़ की वो दवा है, इसमें कोई शक शुबा नहीं है, लेकिन ये नहीं किसी को मालूम है कि इसका इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है। तो मेरा इस टॉपिक पे कई वीडियो बनेंगे कि कलौंजी हर मर्ज़ पे किस तरह से इस्तेमाल की जाती है। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो सबसे ज़्यादा ये है कि आसावी जितने दर्द हैं और ज़ुकाम, नज़ला, फालिज, दीगर और भी अमराज हैं जो, तो उन सब पे जो कलौंजी है वो किस तरह से काम करती है और किस तरह से आपको खाना है या पीना है, वो आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए बात शुरू करते हैं। पहले तो ये जान लें, जो कलौंजी है वो थोड़े गरम मिजाज की होती है, ठीक है। अगर इंसान ज़्यादा खा ले तो उसको पखाना आने लगता है, ठीक है। तो एहतियात के हिसाब से किस तरह से लेना है, हर बंदे की मिजाज के हिसाब से, यानी उसकी उम्र के हिसाब से कलौंजी इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे जो इन अमराज, दर्द के अमराज हैं और आपके जैसे खांसी, नज़ला और दमा, ठीक है, ये दीगर जितनी भी बीमारियां हैं इन सब पे बहुत ही बेहतरीन ये काम करता है। कलौंजी एक लाजवाब चीज़ है और बस आपको इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो आज हम इस कलौंजी के खुराक के बारे में बात करते हैं। तो इसका इस्तेमाल करने का तरीका है कि कलौंजी का आपको ऑयल लेना है बढ़िया कंपनी का। आप अंसारी के पास जाएंगे या आप कलौंजी खुद ला के निकलवा सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे, ठीक है। या अच्छी कंपनी का कलौंजी का तेल आपको लेना है। तो आधा चम्मच सुबह खाना खाने से पहले आपको इस्तेमाल करना है और रात के खाना खाने के बाद आधा चम्मच आपको कलौंजी का ऑयल इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपको जितने भी खांसी, जुखाम, दमा, मिर्गी, ठीक है, इन सब पे बहुत ही बेहतरीन इसका आपको नतीजा मिलेगा। और एक चीज़ याद रखें, जब इस्तेमाल करें तो यकीन रखें। और ये कलौंजी जो है ना, यकीन वालों के लिए है और बहुत ही बेहतरीन इसका रिज़ल्ट है। जब आप इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह, जिन लोगों ने, बड़े बड़े डॉक्टरों ने जिस मर्ज़ में आपको कह दिया हो कि ये मर्ज़ नहीं ठीक हो सकता है और तमाम बातें कह दी हों जिससे आप थक चुके हों इलाज करते करते, ख़ास तौर से वो भी लोग सुन लें जिनको खांसी आती है ना, खांसी या छींक आने लगती है, लोग कहते हैं ये एलर्जी है। तो ये एलर्जी पे इतना बेहतरीन काम करता है, बशर्ते ये है कि आप लग के उसका इस्तेमाल करना। लग के जब इस्तेमाल करेंगे उसके बाद इसका आप फ़ायदा देखना, तो इंशाल्लाह फिर आप खुद समझ जाएंगे ये क्या चीज़ है। तो आज यही एक नुस्खा था कलौंजी से ताल्लुक़, जो दर्द, फालिस, आपका मिर्गी, और नेक्स्ट जो वीडियो हम बनाएंगे इंशाल्लाह वो हर एक मर्ज़ पे कलौंजी किस तरह से इस्तेमाल करना है आपको वो बताएंगे। तो आप अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें
ताकि हम नया वीडियो डालें तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो एक के बाद एक हम कलौंजी से ताल्लुक़ बहुत ही बेहतरीन नुस्खे आपके सामने रखेंगे, और इसका इस्तेमाल इतना बेहतरीन है और हर मर्ज़ भी ये काम करती है, यकीन मानिए आप। ठीक है, तो चलिए अब अगला नेक्स्ट वीडियो के लिए आप इंतज़ार कीजिए और इसको इस्तेमाल कीजिए। इस्तेमाल करने का हमने आपको तरीका बता दिया है। आधा चम्मच ऑयल सुबह खाली पेट लेना है आपको, ठीक है, और रात के आपको लेना है खाना खाने के बाद आधा चम्मच। तो इंशाल्लाह इसके आप फ़ायदे देखिए आप, फिर आप कमेंट्स ज़रूर कीजिए। चलिए, शुक्रिया।